अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम लोग ये कमरा कलर करने वाले हैं। पीछे पूरा कर दिया है, इधर भी कर दिया है। आज हम ये कमरा कलर करने वाले हैं। इसकी हालत आप लोग देख लें कैसी गंदी हो रही है। छत भी देख लें कैसी हो रही है। छत पे फिलिंग करी भी और करने आ रहा हूँ। हाँ, गोबिस का पेंट चल रहा है हमारा इसके अंदर। एक नंबर क्वालिटी जो होता है, ज़रा महंगा जो होता है ना, वो चल रहा है। दीवारों की हालत देखें आप कैसी हो रही है, खस्ता बिल्कुल, खड्डे हो रहे हैं। अब इन सबको हम कैसे भरेंगे आप लोग देखिए, और किस तरीके से हम काम करेंगे सब देखिए। मेरा नाम है समी हसन और हमें अली भाई के घर में। ठीक है फ्रेंड्स, ये कमरा तैयार होने के बाद भी दिखाएंगे और बीच में भी दिखाएंगे तैयार करते हुए। चलें भैया, कैमरा पकड़ें, फिलिंग करूँ पर। खड्डा भर दिया, फिलिंग बना के कर लेते हैं। गाइस इसलिए आप सामने हो रहे, सामने भी एक है और समी भाई अभी से फिल करने वाले हैं। और आप देखें ये कर रहे हैं इसको फिल देखें। ये फिलिंग करने के बाद फिर इसको हम सूखने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए, जितने भी छोटे बड़े खड्डे हैं अब आप सामने में सामने भी काफ़ी करने वो पीले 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 निकालेंगे। हाँ निकाल दो। एक खड्डे हैं पीछे। बड़ी मेहनत का काम होता है, बड़ी मेहनत करनी है। जैसे कि मैंने एक तरह से किया था। ये देखें क्या फिशिंग है, देखें आप काम देने सकते हो। ये देखें इनके आप काम करने का देखें, दीवार का डिजाइन देखें आप, वाह ज़बरदस्त, क्या डायरी बनाया है। ये देखें, ये डायरी देखें आप काम कर रहे हैं। ये देखें, ये ज़बरदस्त स्क्रीन देखें ऐसे सारी फिलिंग हो जाएगी। यहाँ जो खड्डे में आएगी ना फिलिंग, ये आएगी सीमेंट वाली फिलिंग। जो बड़े खड्डे हैं ना, ठीक है सर। इस तरीके से खत्म की जाएगी। तो ये जो जोड़ बनाए जाते हैं ना, जी जी, जोड़ बनाए जाते हैं कच्ची पक्की फिलिंग मिक्स करके, जैसे प्लास्टर ऑफ पेरिस और पक्की माटी मिक्स करके कलर को बराबर किया जाता है। ठीक है सर। थोड़ा करीब आ जाओ। हाँ साफ आ ये देखना गाइस आपके कितनी सेम है इधर, और सेम की वजह से काफ़ी। हम ये सेम को कवर करेंगे। ये ग्रे करी, ये करी। ये छोड़ बना।
ये देखें सर, ये फिटिंग होगी। सर और कोई घंटा और बस ये सामने था, सामने स्टूल यहाँ होगा अंदर गैलरी में होगा। बारीक बारीक खड्डे भरना पड़ते हैं, इसी चीज़ से फिनिशिंग आती है। आपके काम का तभी आपको पता चलेगा कि आप जब तक बारीक खड्डे नहीं भरेंगे तब तक आपको मज़ा आएगा ना, मालिक को काम में मज़ा आएगा। मालिक भी ये चीज़ मांगते हैं आपका काम जो है फिनिशिंग से, क्या समझे। कोने में अगर दरार आ गई, देखो दरार किस तरीके से भरी जाती है, दरार इस तरीके से भरी जाती है। अगर कोने में दरार आ गई तो उसको उंगली से भरो, बराबर करो। इन कोने में तो स्क्रैपर नहीं चल सकता, जहाँ स्क्रैपर नहीं चल सकता वहाँ उंगली से काम चला दो। और तो और कोई घटा है ना, इतना बड़ा खड्डा है। इसको अगर हम झाड़ में बैठे हैं, हम स्क्रेपर से इसको हम झाड़ हैं, शाबाश।